हेलो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेके आया हूँ 60,000 का i5 12400 पीसी बिल्ड पार्ट 1। लेट स्टार्ट। इंटेल i5 12400 प्रोसेसर, इसमें आपको टोटल 6 कोर मिलेंगे और 12 थ्रेड्स, गीगाबाइट B660 वाईफाई एंड ब्लूटूथ मदरबोर्ड। SMPS के लिए कोर्सियर का SMPS सबसे बेस्ट रहेगा 80+ ब्राउन सर्टिफिकेट के साथ 550 वाट। SSD के लिए हम लेंगे सैमसंग 980 प्रो 500 GB। रैम के लिए कोर्सियर वेंजर्स 60 GB। कैबिनेट के लिए जेब्रॉनिक्स के कैबिनेट ले लेंगे, 3000 तक आ जाएगा। इसमें RGB 4 फैन आते हैं और NT स्पोर्ट का गेमिंग कीबोर्ड माउस 1200 तक आ जाएगा। MSI मॉनिटर लेंगे 24 इंच का, जो कि वीडियो एडिटिंग और गेमिंग के लिए बेस्ट है।